ये शब्द संत दरिया की कविता से प्रेरित है। दरिया सद्गुरु शब्द सौ मिट गई खींचा तान, भरम अंधेरा मिट गया परसा पद निर्वाण। कल के नीरस शब्दों में करनी है बात आज की, अभिव्यक्ति भावना अपनी भाषा में समाज की। है विवश किंतु कर देता कवि को उसका ही स्वर, माना कहना है कठिन किंतु मौन है कठिनतर। कविता साधनी नहीं साधना साध्य सभी कुछ, मंदिर वंदना प्रसाद और आराध्य सभी कुछ। भ्रम है कहना निर्माण किया कविता का कवि ने, रचना की थी या जगा दिया कमलों को रवि ने। ये दूर हटा दो शब्दकोश है व्यर्थ खोजना, इस मृतक पुस्तक में यह जागृत शब्द योजना। मेरी कविता का आज से तुम इस क्षण से पूछो, सुन सकते प्रतिध्वनि मन की यदि तो मन से पूछो। मिल सकता यदि तुमसे मैं इतनी दूर न होता, शब्दों का आश्रय लेने पर मजबूर न होता। सांसों में साकार स्वयं बन जाती कविता। सद्गुरु के शब्द तो वे ही हैं जो समाज के शब्द हैं, और कहना है उसे कुछ जिसका समाज को कोई पता नहीं। भाषा तो उसकी वही है जो सदियों सदियों से चली आई है। जरा दिल धूल दूषित कभी इधर कभी उधर से, जैसे सुबह की अभी ताज़ी ताज़ी ओस की सूरज की पहली पहली किरण। पुराने शब्द बासे सड़े गले सदियों सदियों चल थके मांदे, उनमें उसे डालना है प्राण, उसमें उसे भरना है उस सत्य को जो अभी अभी उसने जाना है और जो सदा नया है, जो कभी पुराना नहीं पड़ता। जिसने जाना है उसे कहना ही होगा, सुने कोई सुने न सुने कोई ना सुने, उसे कहना ही होगा। उसे अंधों के सामने दिए जलाने होंगे, उसे बहरों के पास बैठकर वीणा बजानी होगी। मगर 100 में कोई एक आध आंख खोल लेता और 100 में कोई एक आध पी जाता संगीत को, पर उतना ही काफ़ी है, उतना बहुत है। और ऐसा न सोचना कि ये जो शब्द संतों से उतरते हैं संतों के हैं। संत तो केवल माध्यम है, सारा अस्तित्व काव्य से भरपूर है। कविता बहती है नदी में, कविता हरी है वृक्षों में, कविता झंकोरे ले रही है सागरों में, कविता ही कविता है। सारा अस्तित्व उपनिषद है, मगर सोया पड़ा है। किसी सद्गुरु की चोट से कमल खिल जाता है, और धन्य भागी हैं वे जो शब्दों में छिपे निशब्द को पकड़ लेते हैं, जो पंक्तियों के बीच पढ़ना जानते हैं। तब एक ही शब्द काफ़ी हो जाता है। दूरी नहीं है हम में और परमात्मा में, पर चेतना का कमल खिलने दो। छिपा तो सबके भीतर वही है, एक झकझोर की ज़रूरत है। सोता था बहु जन्म का सद्गुरु दिया जगाए, सत्य हमें जगाता है। नींद प्यारी लगती है इसलिए जो जगाता है दुश्मन मालूम पड़ता है, पर बिना जागे हमें पता भी न चलेगा कि हम कौन हैं। कैसी अपूर्व हमारी संप्रदा है। ये रुपहली छाँव वाली बेल, कस मसाते पास में बांधे हुए आकाश, तिमिर तरु की स्याह शाखों पर पसर कर हर नखद की कुसुम कोम चिलमिलाहट से रही है खेल। लहराता गगन से भूमि तक जिनके रजत आलोक का विस्तार, रश्मियों के वे सुकुमल तार, उलझे रात के हर पात से सुकुमार। इस धवल आकाश लतिका में झूलता 16 पंखुड़ियों का अमृतमय फूल, गंध से जिनकी दिशाएं अंत, खोजती फिरती अजाने मूल से संबंध। वल्री निर्मूल की विकसता है फूल, विधि ने की नहीं है भूल। है रहस्यमय हर हृदय का मेल, हर जगह छाई हुई है यह रुपली छाँव वाली बेल। हम कस्तूरी मृग हैं, भागते फिरते हैं दूर दूर, कस्तूरी कुंड बसे कोई जगाए, और जागते ही सब दुख गए भगाए। एक समाधि सारी व्याधियों को ले जाती है। पंख मेरे तू कृति हर बार, नब केवल प्रतीक्षा तू उमड़ बढ़ वक्र में अपने गगन को घेर। उस अनियमित काल गति में सत्य अपने हेर, फूंक अपनी तीव्र गति से उस मरण में प्राण, दे निरर्थक कल्पना परी को धराए के मान। तू कृति सौंदर्य का कर शून्य भी स्वीकार, तू रचा आकार नब केवल प्रतीक्षा। उठ नए विश्वास से बंजर धरा के गोड़, बधी नब के मौन को किलकारियों से फोड़। ज्योति के निशब्द तारों में गुंजा दे गान, जिस तरफ उड़ जाए तू खिल जाए वही वीरान। तू कृति है गीत का कर मौन भी स्वीकार, गा बहा रसधार नब केवल प्रतीक्षा। ये तुले दैने अप्रतिहत व्योम में छा जाएं, मर्म लघु के संतुलन में ब्रघ कोप आ जाए। उधर विघ्नों की चुनौती, इधर हठ निर्माण, फहर अंबर चीर ओक धरा के अभिमान।
तू कृति है राह का, कर अगम भी स्वीकार, फैल पैरावार नभ केवल प्रतीक्षा। हम वही हो सकते हैं जो हम हैं, मगर हम भूल गए हैं कि परमात्मा का हम में आवास है। केवल प्रतीक्षा करने से कुछ भी ना होगा। आकाश तो शून्य है, इसमें हमें जागना होगा, स्वयं को निखारना होगा, स्वयं की धूल झाड़नी होगी। जिंदगी जब मिली है तो असली काम कर लो। जब मनुष्य का कीमती जीवन मिला है, इसके पहले कि मौत आकर ले जाए, प्रभु की नाव पर सवार हो जाओ।